समझ में आ जाएगा। कुछ जानकारी दे देता हूँ नई। मेरे चैनल पे 150 से ज़्यादा वीडियो गई हुई हैं, उनको देखना आपको। उसमें शॉर्ट वीडियो भी लॉन्ग भी हैं। जैसे गाड़ी के शॉकर कैसे पाते हैं, उसमें एक नई तकनीक दिखाई है मैंने। अब 3 मिनट लाइव हो रहे हैं हम। 3 मिनट में लाइव हमारा खत्म हो जाएगा। ये बाल कमाने में आ गए हम अपने। गाइस 2 मिनट और हम लाइव लाइव। एक मिनट और है अब। अब लाइव खत्म होने वाला हमारा। मेरा लाइव आपको अच्छा लगा हो तो शेयर करना, कमेंट करना। अब खत्म होने वाला लाइव हमारा। लाइव खत्म होने वाला हमारा। मोबाइल देंगे हम, मोबाइल भैया, मोबाइल। अब लाइव खत्म होने वाला हमारा। एक घंटा लाइव आ गए हम। नहीं, ना गल्ला गाइस, अब लाइव हमारा खत्म होने वाला है। गाइस, अब लाइव हमारा खत्म होने वाला है। गाइस, अब लाइव हमारा खत्म होने वाला है। तो गाइस, आपको हमारी लाइव आना अच्छा लगा हो तो उसे शेयर करना, कमेंट करना। लाइव आना अच्छा लगा हो तो उसे शेयर करना, मेरे चैनल पर ज़्यादा से ज़्यादा विजिट करना और उसे सपोर्ट करना, लाइक करना, सब्सक्राइब करना, बेल आइकन को दबा देना। आप बेल आइकन को नहीं दबाते, बेल आइकन दबाने से आपको ये फ़ायदा होता है, जो मेरी आने वाली वीडियो को नोटिफिकेशन मिल जाती है। उससे नोटिफिकेशन मिल जाएगी आपको। चलो ठीक है भाई, लाइव खत्म होने वाला हमारा।